अस्सलाम वालेकुम चाचा जी, की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? दुआ तुसीं सुनाओ। ठीक ठाक। की नाम है तुहाडा? मोहम्मद मनीर। मोहम्मद मुनीर। केड़े पिंड तू? सुरगपुर दा। सुरगपुर। बकरियां दा काम तुसीं रखिया, माशाअल्लाह बहुत प्यारा है जी। सानू इहदे बारे इन्फॉर्मेशन दो। बकरियां दा काम कैसा है? बकरियां दा काम बहुत चंगा जी। अच्छा। ते विच ही घाटा ते विच ही मुनाफा। बिल्कुल। सारियां भी मर जाना, एक बकरी भी बच जाना तो तुहाडा फिर ओह बेड़ा पार छड्डदी है। हां जी, इन्हां च रब दे बड़ी बरकत पाई है। ते भकंबरी माल फायदा ही फायदा। ते जे अगर कोई कारोबार करना चाहे ते ओहदे वास्ते की तुसीं आखोगे? कारोबार करना कोई चाहे ओह 5-7 बकरियां रख ले, बिल्कुल, बिच कोई 5-7 ले पाले। हाँ जी। ਉਹ ਇੱਕ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇ, ਉਹ ਲੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਜਾਣਗੇ। बिल्कुल ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੁਨਾਫੇ ਦੀ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। बिल्कुल। अच्छा, फिर बुजुर्गो दुध शुद्ध बेच दियो इन्हां दा? ਦੁੱਧ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਸੂਪ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਜੇ ਬੱਚੇ ਰੱਖੇ ਹੋਣ ਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦੇ, ਜੇ ਬੱਚੇ ਵੇਚ ਛੜੀਏ ਨਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦੁੱਧ ਵੇਚ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦਾ मैं सुनिया दुध बहुत कीमती हुंदा बच्चों वास्ते। 120 रुपये मैं किलो देना। अच्छा, तो हुण तुसीं अपने खास जानवर विखाओ सानू। हाँ ठीक है, आओ चलो तुम जानवर मैं बखाना वा। चलो देख मामा ते ये बेशक अच्छा, ए केड़ी बकरी दे बारे दसो सानू। साढ़े देसी बकरी प्योर देसी। प्योर देसी। तुहाडे अपने पंजाब दे इलाके दी? मक्की चीनी दा प्यो जेड़ा ना ਉਹ ਸਿੰਧ ਦਾ ਸੀ। ਬਾਵਲ ਨਗਰ ਦਾ। अच्छा, बावल नगर दी क्रास है? ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਬਾਵਲ ਨਗਰ ते किन्ने दंद जे? ਦੋਂਦੀ ਲੱਗੀ। दोंदी लगी है माशाअल्लाह, बहुत प्यारी बकरी है। तुसीं देख सकते हो बजुर्गों का काम। इस बकरी दे बारे दसो। ਇਹ ਵੀ ਮੱਕੀ ਚੀਨੀ ਜੇ। अच्छा, ਇਹ ਇੱਧਰ ਦੀ ਨਸਲ ਹੈ। अच्छा, अपने पंजाब दी सियालकोट दी? ਘਰ ਦੀ ਪੱਠ ਹੈ ਅੱਗੋਂ। अच्छा, ਇਹ ਵੀ ਘਰ ਦੀ ਪੱਠ। सही। और इस तो इलावा केड़े जानवर ने तुहाडे कोल? ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਇਸ ਬੱਕਰੀ ਦੀ। अच्छा, देखो जी, वो मां हैगी है बकरी दी ते आ गुती वे। दसो जी। देखो जी, बहुत प्यारा सीन है, लोग बकरियां चार रहे हैं। चैनल सब्सक्राइब करो। अगर कोई भरा खरीदना चाहे तो मैं नंबर दे दांगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत प्यारी बकरी तुसीं देख सकते हो। ये है पैलन जे, ए बनी दी बकरी। अच्छा, ते बकरे भी है ने तुहाडे कोल कोई? ते तुसीं सानू बेचण वाले जानवर भी दसो। हाँ, देख सकते हो तुसीं। और नाल गावां मज्जां ने, उन्हां दा भी इंटरव्यू तुहानूं देवांगे एक दिन। अच्छा, है तुहाडे घर दी बकरी है? उसी मां दी धी है जी, देखिए माशाअल्लाह, तुहाडे कोल नस्लां चल रही ने जी। सही असली नस्लां रखी माशाअल्लाह। हुण सानू ले वहाओ तुसीं बकरे। ए देखो जो तुसीं बकरा, बहुत प्यारा बकरा है, तुसीं देख सकते हो। किन्नी उम्र होनी है दी? 8 माह उम्र है जी आदि। अगर कोई दोस्त खरीदना चाहे तो नंबर असी स्क्रीन ते ला देंगे, वो साडे नाल राबता कर सकता है। पट चेक करो जी, आ देखो जी, माशाअल्लाह बहुत प्यारी बकरी है। एदी की कीमत होएगी? 60,000 रुपया की कीमत है जी। ठीक, अगर कोई खरीदना चाहे तो वो तुहाडे नाल राबता कर सकता है। देखो चाचा जी अपनी आवाज़ च बुला रहे हैं बकरियां, उन्होंने आवाज़ सुन के किन जा रही हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत प्यारा बकरा है। चाचा जी आदा ये किन्नी उम्र होनी है दी? अच्छा, 8 माह उम्र है आदी। आदा की रेट होएगा तुहाडे अंदाजे च? ਇਹਦਾ ਜੀ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਦੇਈਏ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇਹ 30 ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। माशाअल्लाह, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਹੁਣ ਵੱਡਨੇ ਨੇ। चाचा जी इस बकरी के बारे दसो। ਇਹ ਬੱਕਰੀ ਜੀ अभी घर की बकरी है। तुसीं बहाना देख सकते हो, आदा बहुत चंगा।
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਦਾ 3 ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਹੈ। ਹਾਂ ਇਹਦੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਿੰਨੀ ਕੀਮਤ ਹੋਏਗੀ? ਇਹਦੀ ਇਹ 40,000 ਦੀ ਲਈ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਦੁੱਧ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖ ਕੇ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਘਾਟਾ ਵਾਧਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਰ ਹੋ? ਲਾਂਗੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਘਾਟਾ ਵਾਧਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਚਾਚਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ।